कलयुग की गंगोत्री से बही ज्ञान की धारा है, हम युग का निर्माण करेंगे यह संकल्प हमारा है। हम बदलेंगे युग बदलेगा यही हमारा नारा है, सद्विचार घर घर पहुँचाएं यह कर्तव्य हमारा है। चलो बढ़ें कुछ अच्छा कर लें, युग ने हमें पुकारा है, धरती स्वर्ग बनाएंगे ये शुभ संकल्प हमारा है। नमस्कार, युग प्रवाह में आप सभी का स्वागत है। देव संस्कृति विश्वविद्यालय अपनी शिक्षा पद्धति एवं अन्य रचनात्मक कुशलताओं के लिए विश्व भर में प्रसिद्धि प्राप्त कर रहा है। यहाँ की शिक्षा प्रणालियों को विदेशों में भी सराहा जा रहा है। यहाँ ज्ञान दीक्षा की तरह दीक्षांत समारोह भी हर्षोल्लास से संपन्न किया जाता है। देव संस्कृति विश्वविद्यालय का चौथा दीक्षांत समारोह राष्ट्रपति श्री प्रणव मुखर्जी की गौरवमयी उपस्थिति में संपन्न हुआ। आइए देखते हैं उसकी एक झलक। सभी अतिथियों से अनुरोध है कि वे राष्ट्रगान हेतु अपने स्थान पर खड़े रहें। समारोह के शुभारंभ की घोषणा करता हूं। सभी अतिथियों से अनुरोध है कि वे कुल गीत हेतु अपने स्थान पर खड़े हो जाएं।
माननीय कुलपति जी विश्वविद्यालय का प्रगति प्रतिवेदन प्रस्तुत करने की कृपा करें। माननीय कुलाधिपति महोदय की अनुमति से मैं अपना प्रतिवेदन प्रस्तुत करता हूं। ऑनरेबल प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया, ऑनरेबल गवर्नर ऑफ उत्तराखंड, ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर, रिस्पेक्टेड शैलजी जी, श्रद्धेय चांसलर सर, ऑनरेबल मिनिस्टर्स, ऑनरेबल मेंबर्स ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबली, पूज्य स्वामी जी, वेरी डिस्टिंग्विश्ड गेस्ट एंड डिग्नेटरीज, सीनियर ऑफिसर्स ऑफ द स्टेट, ऑनरेबल मेंबर्स ऑफ द गवर्निंग काउंसिल, बोर्ड ऑफ मैनेजमेंट एंड एकेडमिक काउंसिल, ऑल फैकल्टी मेंबर्स, डियर स्टूडेंट्स, गायत्री परिजन्स, प्रेस एंड मीडिया एंड अवर डियर स्टूडेंट्स एंग्शियसली वेटिंग टू रिसीव देयर ऑनर्स who have assembled here along with their parents, families and friends. I heartily welcome you all. Dev Sanskriti Vishwavidyalaya was established in 2002 at Haridwar through an act passed in the Legislative Assembly of Uttarakhand as the first private university in the state to educate and inculcate morality and values in the younger generation for enabling them to become good human beings and responsible citizens. The university is duly recognized by the University Grants Commission and it caters to the holistic development of its students in all aspects, academics through meticulously designed course curricula as well as cultural, spiritual and social. It is based on the tenets of Indian culture and versed in the vast literature, more than 3,000 books of Param Pujya Gurudev. Born out of his unique vision, university aims to mold its students into noble and enlightened human beings, selfless, warm-hearted, compassionate, and kind. University is sponsored and financed by the mother institution, Sri Ved Mata Gayatri Trust, a charitable spiritual body supported by more than 11 crore Gayatri Parijans. Aimed at revival of ancient rishi traditions of the Gurukula system, it has a unique practice of samadhan by the competent faculty having responsibility towards society at the core of their heart. Vedic traditions of Gyan Diksha has been revived, an initiation ceremony for the new students for committing themselves entirely for the purpose of education and social well-being. University has a sprawling campus equipped with modern laboratories, equipment and facilities, electronically Wi-Fi connected, in a fully residential campus, accommodating more than 1,000 students, besides teaching faculty and staff members and their families. Spread over an 84 acres campus in the foothills of Himalayas, on the bank of Holy Ganges, it offers a truly world-class spiritual ambience for developing talent of the highest caliber. Within a short span of time, university has made rapid strides towards achieving its goal and has become a leader in imparting contemporary education with spiritual wisdom. University is a school of yoga and health and a school of education, besides departments of yoga, psychology, holistic health, scientific spirituality, Indian culture, tourism, journalism, and mass communication, rural management and entrepreneurship, computer science, 3D animation, etc. for PhD, master's, bachelor's, diploma and certificate programs. There is a distance education program and an IGNU DSVV convergence program as well. University has fully developed medical facilities for Panchkarma, polyclinics and a dispensary supported by a large hospital at Shantikunj. There are 4 student hostels, 4-story, fully stacked central library, and well-equipped modern laboratories, bhojanale, sports, gym, recreation facilities, etc. There is a yagyashala for daily morning havan, practice sessions for yoga, acupressure park, juice parlors, etc., and a central Mahakal temple in the middle, providing sattvic urja through wide open spaces for morning evening meditation. With an emphasis on character building and divine attributes of wholesome win-win growth, there are programs such as DIA for channelizing youth energy,
honesty counters, Srijana, earn while learn, tree plantation, environmental pollution, disaster management, waste management, etc. Three convocations have been organized in the past where 1,860 degree diploma certificates were awarded. First convocation, 2004, in presence of Vice President of India, Shri Bhairav Singh Shekhawat ji. Second convocation, 2006, in presence of President of India, Dr. APJ Abdul Kalam ji. Third convocation, 2009, in presence of Governor of Uttarakhand, Mrs. Margaret Alva ji. We have now invited 1,390 students for various degrees, diploma, certificates. I wish very bright prospects and a progressive growth for the would-be recipients and assure them of continued support by the university in any future endeavor they are likely to set forth. Once again, I take this opportunity to welcome each and everyone and express my gratitude for their kind presence in making this program a success. Thank you. Jai Hind, Om Shanti. मैं माननीय कुलाधिपति जी से अनुरोध करता हूं कि वे सम्माननीय अतिथियों को स्मृति चिन्ह भेंट करने की कृपा करें। श्री राष्ट्रपति जी, श्री राज्यपाल जी, श्री मुख्यमंत्री जी, अब मैं राष्ट्रपति जी से अनुरोध करता हूं कि वे मानद उपाधियां प्रदान करने की अनुकंपा करें। अब मैं राष्ट्रपति से अनुरोध करता हूं कि वे डॉक्टर नरेंद्र कोहली को मानद डीलिट उपाधि प्रदान करने की अनुकंपा करें। डॉक्टर नरेंद्र कोहली, अब मैं राष्ट्रपति से अनुरोध करता हूं कि वे श्री मार्को फरीनी को मानद पीएचडी उपाधि प्रदान करने की अनुकंपा करें। श्री मार्को फरीनी,
अब मैं राष्ट्रपति से अनुरोध करता हूं कि वे श्री योशुहिरो मत्सुदा को विशिष्ट सम्मान प्रदान करने की कृपा करें। श्री योशुहिरो मत्सुदा, अब मैं राष्ट्रपति से निवेदन करता हूं कि वर्ष 2010, 2011 एवं 2012 की स्नातकोत्तर एवं 2010, 2011, 2012 की स्नातक परीक्षाओं में सर्वोच्च अंक प्राप्त करने वाले विद्यार्थियों को स्वर्ण पदक प्रदान करने की अनुकंपा करें। वर्ष 2010 सुश्री हिमानी आनंद। वर्ष 2011 श्री गोपाल कृष्ण शर्मा। वर्ष 2012 सुश्री उपासना सारस्वत। वर्ष 2010 सुश्री शाखा अग्रवाल। वर्ष 2011 सुश्री चंदा धाकड़। वर्ष 2011 सुश्री जी संध्यामणि। वर्ष 2012 सुश्री दा सोमहर। वर्ष 2012 सुश्री नेहा त्यागी। वर्ष 2011 सुश्री दीप्ति जनियानी। वर्ष 2012 सुश्री ज्योति राणा। माननीय कुलाधिपति महोदय, मैं प्रतिकुलपति श्रीमान के सम्मुख सत्र 2010, 2011 एवं 2012 के उन सभी अभ्यर्थियों को प्रस्तुत करता हूं जिन्होंने पीएचडी स्नातकोत्तर की परीक्षाएं उत्तीर्ण कर उपाधि हेतु योग्यता प्रमाणित की है। उपरोक्त सभी विद्यार्थी अपने स्थान पर खड़े हो जाएंगे। माननीय कुलाधिपति महोदय, मैं प्रतिकुलपति श्रीमान के सम्मुख सत्र 2010, 2011 एवं 2012 के उन सभी अभ्यर्थियों को प्रस्तुत करता हूं जिन्होंने स्नातक, डिप्लोमा एवं प्रमाण पत्र की परीक्षाएं उत्तीर्ण कर उपाधि हेतु योग्यता प्रमाणित की है। उपरोक्त सभी विद्यार्थी अपने स्थान पर खड़े हो जाएंगे। सभी खड़े रहेंगे, खड़े रहकर हाथ ऐसे दाहिना हाथ ऐसे करेंगे संकल्प लेने की मुद्रा में। जितने लोग आज डिग्री दी जा रही है सब हाथ ऐसे करेंगे, मेरे साथ साथ दोहराएंगे। अग्ने व्रतपते व्रतम चरिष्यामि तत्ते प्रब्रवीमि तच्छकेयम्
तेन अर्ध्या समिदमहम अनृतात् सत्यम उपेमी। व्रतों के पालक ईश विभूति अग्ने, मैं व्रत का आचरण करूंगा, यह कर सकूं, यह रिद्धि मुझे प्राप्त हो, इसके लिए मैं दुर्बल असत्य भाव से हटकर सत्य निष्ठा को प्राप्त होने का संकल्प ले रहा हूं और उस पर आरूढ़ हो रहा हूं। कुलाधिपति महोदय, आपसे निवेदन है कि दीक्षांत समारोह के अवसर पर अपना आशीर्वचन प्रदान करने की कृपा करें। सम्माननीय राष्ट्रपति जी, मुख्यमंत्री जी, राज्यपाल महोदय, उपस्थित सभी महानुभाव, आज के हमारे टारगेट ग्रुप, हमारे छात्र छात्राओं, अधिकारीगण एवं हमारे पत्रकार मित्रों, देव संस्कृति विश्वविद्यालय हमारी मार्गदर्शक गुरुसत्ता पंडित श्रीराम शर्मा आचार्य जी की संकल्पना विचार योजना है, जिसके साकार स्वरूप की आज हम ही सभी साझेदार हैं, भागीदार हैं। एक दशक की इसकी छोटी सी यात्रा में साल दर साल नए आयाम जुड़ते गए, ऐसा आप सभी के सम्मिलित सहयोग प्रसाद संभव हो सका है। हमारी प्रांतीय सरकार, स्थानीय प्रशासन, शांति कुंज के समर्पित कार्यकर्ता, देश विदेश सभी जगहों पर बसे हमारे गायत्री परिवार के करोड़ों परिजन, विश्वविद्यालय के अधिकारी, कर्मचारी, आचार्यगण और यहाँ पर अपनी पढ़ाई कर चुके वर्तमान में विविध विषयों और विभिन्न विभागों में पढ़ रहे छात्र छात्राओं ने आपके बलबूते ही ये सब हमारी जो यात्रा है इसको पूरी करने में मदद की है। इस अवसर पर आने का हमारा आमंत्रण स्वीकार कर भारत गणराज्य के माननीय राष्ट्रपति महोदय ने हम सबका इस विश्वविद्यालय का मान बढ़ाया है, उनके यहाँ पधारने पर हम सभी कृतज्ञ हैं, कृतार्थ हैं। हम सभी की ओर से उनका भावभरा स्वागत करते हुए अभिनंदन कर रहे हैं। उत्तराखंड प्रदेश के माननीय राज्यपाल डॉक्टर अजीज कुरैशी जी एवं सम्माननीय इस राज्य के यशस्वी मुख्यमंत्री श्री विजय बहुगुणा जी के अपनत्व को हमेशा से हम अपना स्वाभाविक अधिकार मानते हैं और उनके आगमन से हमारे अपनत्व की डोर और मजबूत होती है। इस शुभ अवसर पर पधारने वाले अन्य सभी अतिथियों, अभ्यागतों, पारिवारिक परिजनों, अभिभावकों का मैं आज भाव विवल हृदय के साथ स्वागत करता हूं, क्योंकि आप सबके आने से हमारी खुशी कई गुना हो गई। आज का दिन उन सभी के लिए खास है और मेरी मंगलमय बधाइयां भी खास तौर पर उनके लिए हैं जो इस पावन मुहूर्त में उपाधियां एवं पदक लेने वाले हैं। उन सबको बधाई देते हुए मुझे भारी खुशी है, आप मेरे और आपके बीच कुलाधिपति एवं विद्यार्थी का रिश्ता नहीं है, ये एक स्नेहशील पिता और संतान का रिश्ता है। मेरे बच्चों, तुम सब हमेशा यकीन रखना, तुम्हारे इस पिता की आंखों में हमेशा ही तुम्हारे में से हर एक के यहाँ फिर से आगमन की प्रतीक्षा रहेगी। मैं माननीय राष्ट्रपति महोदय और अपने सभी सम्मानित अतिथियों से कहना चाहूँगा कि जो भी विद्यार्थी यहाँ पढ़ चुके हैं अथवा पढ़ रहे हैं, उन सभी को व्यवहारिक रूप से ये अनुभव कराने की कोशिश की जाती है कि शिक्षा का महत्व केवल पुस्तकें पढ़ना, परीक्षा पास करना और डिग्री लेना नहीं, बल्कि सच्ची शिक्षा वह है इसके द्वारा विद्यार्थी विचारों को आत्मसात कर सके। मैं माननीय राष्ट्रपति महोदय कहना चाहूँगा कि हम लोग वैल्यू बेस्ड एजुकेशन सिखाते हैं और इन लोगों को शिक्षा और विद्या का सार्थक संबंध सिखाते हैं, साथ ही प्रतिभा और कुशलता का भी विकास हो जिससे कि आत्मनिर्भर होने के साथ अपने राष्ट्र और समाज के लिए उपयोगी बन सके। हमने अपने विश्वविद्यालय को शिक्षा की एक प्रभावशाली प्रयोगशाला के रूप में स्थापित किया है और अभी हमारे यहाँ योग, मनोविज्ञान, शिक्षा, भारतीय इतिहास, संस्कृति, पर्यटन प्रबंधन, कंप्यूटर एनिमेशन, स्वावलंबन, ग्राम प्रबंधन, समग्र स्वास्थ्य प्रबंधन, जीवन प्रबंधन, धर्म विज्ञान आदि के विभिन्न प्रकार के जो विभाग सक्रिय हैं उनके माध्यम से विद्यार्थियों को अपने विषय में प्रवीण बनाने के साथ साथ जीवन जीने में भी कुशल एवं उत्कृष्ट बनाया जाता है। हमारी शुरुआत छोटी है और साधन सीमित हैं, परंतु हमारे इरादे, हमारी भावनाएं बहुत ही व्यापक हैं। हमारे यहाँ जो विषय पढ़ाए जा रहे हैं ये सुनने में कुछ प्रचलित एवं परिचित जैसे लग सकते हैं, इनके अंतर्गत जो किया जा रहा है सर्वथा नया और अनूठा है। उदाहरण के लिए योग के अंतर्गत हम दो आयामों में काम कर रहे हैं, पहला इसका स्वास्थ्य संबंधी आयाम है, दूसरा आयाम प्रबंधन संबंधी है, जिसमें योग की तकनीकों का कार्य क्षमता, नेतृत्व क्षमता आदि अनेक प्रबंधन गुणों पर पड़ने वाले प्रभावों का आकलन हम लोग करते हैं। इसी तरह मनोविज्ञान में हम चिकित्सा के लिए इंडिजिनस तकनीकों का प्रभावकारी उपयोग विकास कर रहे हैं। भारत का अपना सांस्कृतिक एवं सामाजिक स्वरूप है, इसकी विशेषताओं एवं भिन्नताओं के अनुरूप हमने मनोचिकित्सा की विधियों का विकास किया है। मैं एक तरह से कहना चाहूँ तो मैं कह सकता हूँ माननीय राष्ट्रपति जी कि ये शांति निकेतन का एक अद्भुत अनुपम संस्करण है जो यहाँ हमने खड़ा किया है। हमारे यहाँ पाठ्यक्रमों की संरचना भी लीक से हटकर की जाती है, प्रत्येक विषय के पाठ्यक्रम में उससे संबंधित आधुनिक अद्यतन शोध अध्ययनों को अनिवार्य रूप से शामिल किया जाता है। स्वामी विवेकानंद का एक विचार याद आता है, भारत ने अनेक उच्च विचारों को जन्म दिया पर उन्हें शायद ही कभी कार्य रूप में परिणित किया गया हो, यह कमी हमारे भारत देश की प्रायः सारी सामाजिक एवं राष्ट्रीय बुराइयों की जड़ है। ये स्वामी विवेकानंद के विचार थे।
शोध अनुसंधान करने वाले हमारे विद्यार्थी अपने शोध कार्य में ऐसे महान उच्च विचारों का प्रायोगिक परिणाम देखते हैं, साथ ही उन तकनीकों का आविष्कार करते हैं जिससे कि उन्हें आज के जीवन में अपनाया जा सके। इसके अलावा हमारे यहाँ शोध कार्य का आधार बनती है राष्ट्रीय, सामाजिक, मानवीय समस्याएं और संकट। अपने श्रम के द्वारा इनके प्रति तथ्यात्मक जागरूकता लाना, प्रभावकारी समाधान खोजना इन शोधार्थियों के उद्देश्य होते हैं। बेरोजगारों की समस्याओं का समाधान, पारिवारिक कलहों के कारण निवारण, सामाजिक सांस्कृतिक विसंगतियों के समाधान, बच्चों के स्वास्थ्य एवं शिक्षा की समस्याएं, युवाओं की कुंठा, दिशाहीनता जैसे मुद्दों को हमारे विद्यार्थियों ने अपने शोध का विषय बनाया। इन दिनों गंगा जी के संरक्षण और सांस्कृतिक महत्व पर कई तरह की चर्चाएं की जाती हैं। आज के दिन शोध उपाधि पाने वालों में हमारी एक छोटी सी बिटिया भी बैठी है जिसका नाम नमिता शर्मा है, जिसने गंगा के सांस्कृतिक, ऐतिहासिक, पुरातात्विक एवं आध्यात्मिक महत्व पर अपना शोध कार्य पूरा किया है। हम उसे बधाई देते हैं। देव संस्कृति विश्वविद्यालय में जो भी किया जा रहा है वो एक छोटा सा अंश है। जो आगे करने की मेरी संकल्पनाएं हैं मैं कुछ बिंदुओं में बताना चाहता हूँ। विश्वविद्यालय का पहला नंबर जो मेरा संकल्पना है, मैं विजन जो देखता हूँ, अपना प्रकाशन विभाग स्थापित हो ताकि विद्यार्थियों के शोध कार्य एवं आचार्यगणों के लेखन अध्ययन प्रकाशित होते रहें। मेरी दूसरी संकल्पना है संस्कृति अध्ययन केंद्र, एक ऐसा अध्ययन केंद्र जिसमें अपने देश के विभिन्न ग्रंथों के साथ साथ अन्य देशों की, विभिन्न राज्यों के साथ साथ अन्य देशों की संस्कृतियों का अध्ययन भी हो सके। मेरी तीसरी संकल्पना है हमारे विद्यार्थी जीवन में स्वावलंबी बन सके, अर्न वैल्यू लर्न, उपार्जित करो और शिक्षित बनो, उससे विद्यार्थी अपने अध्ययन काल में उपार्जन करते हुए स्वावलंबी बन सकते हैं। मेरी चौथी संकल्पना है धर्म विज्ञान विभाग, इस विभाग को हमने बहुत अच्छी तरह से विकसित किया है और इसमें समस्त धर्मों का हम प्रशिक्षण यहाँ पर देते हैं। मेरी पांचवी संकल्पना है हमारे यहाँ पढ़ने वाला प्रत्येक विद्यार्थी राष्ट्रीय समस्याओं के बारे में सूक्ष्मता और गहनता से वाकिफ हो, उसे राष्ट्र धर्म और राष्ट्रीय सामाजिक कर्तव्यों का ज्ञान, तदनुरूप उसे अपनी भूमिका निभाने में समर्थ होना चाहिए। मेरी छठी संकल्पना है और मैं माननीय मुख्यमंत्री जी का ध्यान आकर्षित करना चाहूंगा, उत्तराखंड राज्य के प्रत्येक गाँव, प्रत्येक सुदूर बैठे हुए गाँव, पहाड़, महिलाओं एवं युवाओं के बारे में उनके सामाजिक पारिवारिक स्थिति की सही पड़ताल करके उनके समस्याओं के समाधान के लिए सार्थक सहयोग करना इस विश्वविद्यालय का दायित्व है। हम आपके साथ हैं और उत्तराखंड को विश्व का एक उच्चश्रेष्ठतम राज्य बनाने की कोशिश करें। जड़ी बूटी की खेती, संरक्षण, स्वावलंबन केंद्रों, पर्यटन विकास केंद्रों के माध्यम से इस कर्तव्य का निर्वाह करें। मेरी सातवीं संकल्पना पत्रकारिता विभाग के बारे में है। हमारे पत्रकार बंधु देश व समाज की रीढ़ हैं, उनकी लेखनी एवं वाणी लोगों की जनमानस की सोच को सारी दिशा देती है। यह दिशा सही हो, सहायक बन सके ये, इसके लिए हम एक FM रेडियो सेंटर, एक समाचार पत्र निकालने जा रहे हैं। इसके माध्यम से हम संस्कृत संचार नाम से एक जो पत्र निकालते हैं भविष्य में उसी को व्यापक करेंगे। मेरी अंतिम एवं आठवीं संकल्पना है स्वास्थ्य एवं चिकित्सा विभाग से संबंधित। लगभग 150 करोड़ की लागत से बनने वाला हमारा R&D सेंटर हमारी प्राथमिकता है। इसका लघु रूप हम एक पॉलीक्लिनिक के रूप में चला रहे हैं। इसमें योग चिकित्सा, प्राकृतिक चिकित्सा, पंचकर्म चिकित्सा, मंत्र चिकित्सा, यज्ञ चिकित्सा, मनोचिकित्सा, प्राण चिकित्सा, संगीत चिकित्सा, आयुर्वेद चिकित्सा एवं स्वास्थ्य सेवाओं की व्यवस्था एक ही छत के नीचे की गई है। पूरे उत्तराखंड प्रांत में स्थान स्थान पर ऐसी सेवाएं देने, उनके शिक्षण की व्यवस्था करने का, बाद में पूरे देश में उसे डिसेंट्रलाइज करने का हमारा मन है। अपनी इन सभी योजनाओं को हम अपने गायत्री परिवार के कर्मठ परिजनों के माध्यम से पूरा कर सकेंगे, ऐसा मेरा विश्वास है। इन दिनों हमारे मिशन की पत्रिका अखंड ज्योति का हम हीरक जयंती वर्ष मना रहे हैं, 75 वर्ष पूरा होने के उपलक्ष्य में। विश्वविद्यालय के चौथे दीक्षांत समारोह के साथ अखंड ज्योति की हीरक जयंती वर्ष की संपूर्णता ने हमारी खुशी को और बढ़ा दिया है। मैं एक बार फिर से अपनी उपाधि पाने वाले बच्चों को भावभीनी बधाई देता हूं और अपने कुलपिता मार्गदर्शक परम पूज्य पंडित श्रीराम शर्मा आचार्य के एक शिक्षा जो उन्होंने हमें दी उसका स्मरण कराता हूं। विद्या अमृत वर्षिणी है, इसका प्रयोजन पैसा कमा लेने से कहीं अधिक है। ये व्यक्तित्व को उभारती है, प्रतिभा को जगाती है, दृष्टिकोण को उत्कृष्टता से जोड़ती है और अंतःकरण को आत्मीयता एवं उदारता से लबालब भरती है। मैंने अपनी गीता व ध्यान की क्लासेस जो नियमित रूप से ली हैं, आपको इसी विद्या का मैंने उपदेश दिया है। इस विद्या को आप सभी कभी भूलना मत। जीवन की चुनौतियों को स्वीकारना, आगे बढ़ना, हमेशा पॉजिटिव रहना। इस समारोह के थोड़े दिनों बाद यहाँ पढ़ रहे विद्यार्थियों की सेमेस्टर परीक्षा है, उन्हें इसमें भरपूर सफलता मिले, इसके लिए अग्रिम शुभकामनाएं। मेरी ओर से समस्त विद्यालय की ओर से माननीय राष्ट्रपति जी को उनके यहाँ पधारने के लिए अभाव भरा आभार, माननीय राज्यपाल महोदय, माननीय मुख्यमंत्री जी का आभार। अपने विद्यार्थियों के साथ मैं आपके साथ फैज अहमद पेज फेज का एक तीन दो लाइन की कविता को शेयर करना चाहता हूँ। बोल की लब आजाद है तेरे, बोल जब तक बोल जवा जुआ अब तक तेरी है, बोल की सच जिंदा है अब तक, बोल जो कुछ कहना है वह कह ले। मैं अपने विद्यार्थियों के साथ आप सभी को थोड़े समय बाद आने वाले नववर्ष 2013 के लिए बधाई देता हूं। खूब खूब मंगल कामना। मैं माननीय मुख्यमंत्री जी से निवेदन करता हूं कि वे अपने उद्बोधन से विद्यार्थियों को लाभान्वित करने की कृपा करें।
आज उत्तराखंड के लिए बहुत हर्ष और गर्व की बात है कि माननीय राष्ट्रपति जी ने आपके इस चौथे दीक्षांत समारोह में अपनी उपस्थिति करके हम सबकी गरिमा बढ़ाई। मैं उत्तराखंड वासियों की तरफ से श्री राज्यपाल एवं विश्वविद्यालय के कुलाधिपति जी की तरफ से आपका बहुत बहुत अभिनंदन स्वागत करता हूं और धन्यवाद देता हूं। विश्वविद्यालय के प्रवर्तक संस्था शांति कुंज एवं इसके संस्थापक आचार्य श्रीराम शर्मा जी प्रखर गांधीवादी प्रगतिशील विचारक एवं तपस्वी थे। उन्होंने अपने प्रखर आध्यात्मिक संगठन क्षमता सरलता व साहित्यिक प्रतिभा से राष्ट्र निर्माण हेतु एक नई शक्ति का निर्माण किया जो आज यहाँ पर प्रत्यक्ष रूप से दृष्टिगत हो रहा है। आज शांति कुंज तथा उस महान तपस्वी के लाखों अनुयायी उनके द्वारा बताए गए मार्ग पर चलकर समाज एवं राष्ट्र निर्माण में योगदान कर रहे हैं। इस विश्वविद्यालय से उत्तराखंड के विकास की अपेक्षाएं हैं। यह विश्वविद्यालय उस ओर न केवल प्रयत्नशील है बल्कि यह अनेक पहाड़ों पर कर चुका है। उत्तराखंड संतों विचारकों एवं शहीदों की भूमि है, तभी तो इसे देवभूमि कहा जाता है। इसे आदि शंकराचार्य की तपस्थली भी कहा जाता है जहाँ पर आकर उन्होंने ब्रह्मसूत्र एवं अन्य पौराणिक गूढ़ ग्रंथों को परिभाषित किया तथा कहते हैं कि वेद व्यास ने 18 प्रणव की रचना इसी भूभाग में की। इसमें कोई संदेह नहीं है, संस्कृत संसार की प्राचीनतम भाषाओं में से एक अद्वितीय भाषा है। संस्कृत शब्द से ही संस्कृति शब्द उत्पन्न है। मुझे बहुत प्रसन्नता हुई कि हमारे राज्य में इस तरह का एक विश्वविद्यालय है जो यहाँ पे अनेक डिग्रीज दे रहा है और आज जितने भी हमारे स्टूडेंट्स को PhD मिली है, गोल्ड मेडल मिला है, मैं उन सबको एक उनके अच्छे भविष्य के लिए, उज्जवल भविष्य के लिए उनको उनकी कामना करता हूँ। हमें विश्वास है कि यह विश्वविद्यालय इसमें पढ़ने वाले छात्र भविष्य में भी राष्ट्र एवं लोकहित में अनेक रचनात्मक कार्य करेंगे और ऐसे अनेक अनूठे कार्य करते रहेंगे और उत्तराखंड के गौरव के सतत अभिवृद्धि करेंगे। और अंत में एक बार फिर मैं उपाधि एवं पदक पाने वाले छात्र छात्राओं को बधाई देता हूँ। अपने उज्ज्वल भविष्य के निर्माण के साथ वे उत्तराखंड एवं संपूर्ण भारत के उज्ज्वल भविष्य का निर्माण करें, यही मेरी शुभकामना है। आज जो विद्यार्थी यहाँ से जा रहे हैं, मैं चाहूँगा कि आप सब उत्तराखंड के दूत बने और इस भूमि में से आपका संबंध रहा है, आपने यहाँ से ज्ञान लिया है, जिस क्षेत्र में भी आप जाएं आप हमेशा उत्तराखंड के साथ अपना संबंध बनाए रहें और ईश्वर करे कि आप अपने मंजिल में और कीर्ति आपके फैले। एक बार फिर मैं समस्त प्रदेशवासियों की ओर से राष्ट्रपति जी का बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ। जय हिंद, जय उत्तराखंड। मैं माननीय विशिष्ट अतिथि श्री राज्यपाल जी से निवेदन करता हूं कि वे अपने उद्बोधन से विश्वविद्यालय के विद्यार्थियों को लाभान्वित करने की अनुकंपा करें। परम आदरणीय राष्ट्रपति जी, हिमालय की पहाड़ियों से घिरी हुई ये पावन धरती उत्तराखंड, जहां गंगा और जमुना की मधुर लहरों की सांस की लय पर पवित्र हवाएं सारी मानवता को शांति अमन और मानव कल्याण का पैगाम देती हैं, ये केवल एक देवभूमि नहीं है बल्कि भारत के दिल में बसी हुई वो वीर भूमि भी है जहाँ के हजारों बेटों ने अपने खून से देश की रक्षा के नक्शों को अनेक रंगों से संवारा है और हर हमलावर का मुकाबला करते हुए शहादत का जाम पिया है। मान्यवर, इस अवसर पर जबकि आपके चरण इस भूमि पर पड़े हैं, मैं हार्दिक रूप से आपका स्वागत करता हूं। ये इस विश्वविद्यालय की उपाधि पाने वाले विद्यार्थियों की ही नहीं बल्कि हम सबकी खुशकिस्मती है कि राष्ट्रपति के रूप में आप जैसे महान व्यक्तित्व तथा बहुमुखी प्रतिभा के धनी अमन के पैगंबर वो चारों तरफ फैले हुए अंधेरों को अपनी आभा से रोशन करने वाले, बड़ी से बड़ी समस्याओं के संकट मोचन के रूप में निराकरण करने वाले व्यक्ति का मैं स्वागत कर रहा हूं।
आज कश्मीर से लेकर कन्याकुमारी तक सारे पीड़ित, शोषित, दुखी और समस्याओं से घिरे हुए व्यक्तियों की निगाहें आपकी तरफ लगी हुई हैं, विशेषकर उन लोगों की जिन्हें डेसर चिल्ड्रेन ऑफ गॉड कहा जाता है और जो कमजोर वर्गों से संबंध रखते हैं, जिन्हें आए दिन असमानता, अन्याय, अत्याचार और शोषण का शिकार होना पड़ता है, उन सभी के लिए आप रोशनी के एक मीनार की तरह हैं। उन्हें यकीन है कि देश के राष्ट्रपति के रूप में आपके नेतृत्व में हर प्रकार का न्याय, अत्याचार और शोषण समाप्त होगा तथा भारत के लोग इतिहास के पन्नों पर एक नया अध्याय लिखना शुरू करेंगे। मैं इस अवसर पर विश्वविद्यालय के कुलाधिपति, कुलपति, आचार्यों एवं विश्वविद्यालय परिवार की सभी सदस्यों को सराहना करता हूं और सराहना करते हुए मुझे बधाई देना चाहता हूं जिनके मार्गदर्शन में यहां से मजबूत किरदार के विद्यार्थी उपाधि लेकर जीवन की उन नई मंजिलों में की ओर बढ़ रहे हैं जहां उन्हें हर रोज नई चुनौतियों के इम्तहान देना होंगे। मैं उपाधि पाने वाले तमाम विद्यार्थियों को हार्दिक बधाई देता हूं और उनसे कहना चाहता हूं कि उनके इम्तहान की ये सफ़र अभी तमाम नहीं हुआ है। उन्हें कड़े परिश्रम, दृढ़ निश्चय के साथ संघर्षशील होकर ये प्रतिज्ञा करना होगी कि वो अपने नए जीवन का आरंभ के साथ ही समाज के उन व्यक्तियों का भी ख्याल रखेंगे जिनके जीवन में विकास की रोशनी आज तक नहीं पहुंच पाई है। मैं इस अवसर पर महात्मा गांधी की उस बात को दोहराना चाहूंगा जिसे पंडित जवाहरलाल नेहरू ने देश के पहले प्रधानमंत्री के रूप में अपने पहले भाषण में पार्लियामेंट के सदन में दोहराते हुए प्रतिज्ञा की थी कि आज़ादी प्राप्त करने के साथ ही हमारा सफर अभी खत्म नहीं हुआ है। जब तक पीड़ित मानवता की आंखों में आंसू बाकी हैं और जब तक हम ऐसी हर आंख से चुन चुन कर एक एक आंसू नहीं पोंछ देते, हमारा संघर्ष समाप्त नहीं होगा। मुझे उम्मीद ही नहीं बल्कि पूरा यकीन है कि आज उपाधि पाने वाले विद्यार्थियों को इस बात का ध्यान रखेंगे, समाज के में फैली हुई बुराइयों को कि अंधकार का सीना चीर कर एक नए सूरज को जन्म देंगे ताकि सदियों का फैला हुआ यह अंधेरा दूर हो सके और हम एक प्रजातांत्रिक असंप्रदायिक, प्रगतिशील, शोषणहीन तथा वर्गहीन समाज की स्थापना कर सकें जिसका सपना हमारे पूर्वजों ने देखा था। उन सपनों के प्रतीक के रूप में आज राष्ट्रपति जी के रूप में आप यहाँ मौजूद हैं और जिनकी प्रेरणा से हमारी मंजिल का ये सफर पूरा हो सकेगा। मैं आप सबके सफल और उज्ज्वल भविष्य के लिए हार्दिक शुभकामनाएं देता हूँ। अभी आपके कुलाधिपति ने फेस के कुछ अशर कहे थे, मैं भी फेस को ही कोट करके अपनी बात ख़त्म करूँगा कि अभी गिरानिए सब में कमी नहीं आई, न जाते दीदाओ दिल की घड़ी अभी नहीं आई, चले चलो कि वो मंजिल अभी नहीं आई। धन्यवाद। जय हिंद। मैं माननीय मुख्य अतिथि श्री राष्ट्रपति जी से अनुरोध करता हूं कि वे अपने दीक्षांत भाषण से हमें अनुग्रहित करने की कृपा करें। डॉक्टर राजीव कुरेशी, गवर्नर उत्तराखंड, श्री विजय बहुगुणा, चीफ मिनिस्टर उत्तराखंड, डॉक्टर प्रणव पांड्या, चांसलर देव संस्कृति विश्वविद्यालय, श्रीमती शैलीबाला पांड्या, प्रेसिडेंट ऑल वर्ल्ड गायत्री परिवार, डॉक्टर शुभदेव शर्मा, वाइस चांसलर देव संस्कृति विश्वविद्यालय, डॉक्टर चिन्मय पांड्या, प्रो वाइस चांसलर देव संस्कृति विश्वविद्यालय, डिस्टिंग्विश्ड मेंबर्स ऑफ द फैकल्टी, डियर स्टूडेंट्स, डिस्टिंग्विश्ड गेस्ट्स, लेडीज एंड जेंटलमैन, इट्स अ मैटर ऑफ ग्रेट प्लेजर टू बी हियर टुडे एंड शेयर सम ऑफ माय थॉट्स विथ यू ऑन दिस फोर्थ कन्वोकेशन सेरेमनी ऑफ द देव संस्कृति विश्वविद्यालय।
I am overwhelmed by the serene environs of the holy Ganges, mighty Himalayas, in which your institution is located. I offer my felicitations to the students who have received their degrees, awards, medals today. I would like to avail of this occasion to record my appreciation of the great ideas that Vishwavidyalaya has achieved in short span of a decade. Its mission of unifying contemporary education with spiritual training to mould well-rounded individuals is laudable. For its relevance in today's world, education adds value to person, and value-based education equips us to contribute in a meaningful way to our society. In this age, striving for spiritual development along the academic excellence is the right approach to regain lost values and traditions. Shanti Kunj, the social service organization that founded Dev Sanskriti Vishwavidyalaya, has done a great service by establishing this institution to provide these social objectives. I am also delighted that your institution mandates every student to undertake a course on life management to imbibe social responsibility through internship programs. Institutionalizing life-based knowledge and exposure through the medium of academic curricula is a practice that is worth emulating. By endowing the students with the diverse perspectives of life, this Vishwavidyalaya seeks to give them an in-depth worldview of modernity. It is the innovative ideas and the holistic education that Vishwavidyalaya imparts which has made it a center of excellence that attracts students from India and abroad, including Russia, Iran, Germany, Nepal, Sri Lanka, Japan, Spain, Czech Republic, China, and South Korea. Today, as I see bright young men and women imbibed with ideas, receiving the degrees, it reminds me a quotation from Mahatma Gandhi. I quote, "Live as if you were to die tomorrow. Learn as if you were to live forever," unquote. The spirit of these wise words is what I would urge you to take away as you all gear up to face realities in this world. You must develop on these values that this great university so resplendently embodies and practices. I would also like to pay my respects to Pandit Sri Ram Sharma Acharya, whose philosophical teachings and remarkable vision have been the inspiration behind the establishment of this institution. The reverence towards the Guru led to this beautiful experiment of harmonizing education with spirituality. Through spiritual regeneration, Pandit Acharya strove to inculcate the people high social and moral values, leaving an indelible mark in the minds of multitudes. Dear students, ladies and gentlemen, our country
is fast becoming a great economic power. In terms of purchasing power parity, we are the third largest economy in the world. The GDP growth rate that our country enjoys is second only to China among the major economies in the world. In the last 8 years, we managed a growth rate in excess of 8% despite 3 extremely bad years all over the world. Though the growth rate had slightly contracted since 2010-11, in the face of global economic meltdown, India has been able to withstand the crisis and has shown a remarkable resilience. Perhaps it is the growth of education in India that is one of the key factors responsible for India's resilience. Therefore, it is indisputable that education, through which we build intellectual capital, is of singular importance to any individual, society, or nation. It helps skilled workforce to contribute directly to the nation's output. Research is a finer product of education, leading to innovation. Technological advancement and process perfection, which are responsible for shifting the production frontiers, creating greater capacity for future growth. Thus, the value of education can never be exaggerated. In the field of higher education, India has 659 degree awarding institutions and 33,023 colleges. At the end of the 11th five-year plan period, there was a total of 152 central institutions that award degrees. Number of such institutions has increased by 65 during the 11th plan period of 2007 to 2012. This has indeed contributed towards increasing productivity of our workforce. Indian Institute of Technologies and Indian Institute of Management have created a benchmark in technical and management education, not only in the country, but all over the world. It is thus heartening to note that the number of IITs has increased from 7 in 2006-07 to 15 in 2011-12, and the management and the institutes of management like IIMS has increased from 6 to 13 over this period. The total number of degree awarding institutions, central, state, and private, has increased by 272 over the 11th five-year plan period. Evidently, the enrollment of the higher education institutions in the country has also increased from 1 crore 39 lakhs in 2006-07 to 2 crore 18 lakhs in 2011-12, which is the terminal year of the 11th five-year plan. However, despite this expansion of the education, in one area we are lacking, and that is the area of research and innovation. If we take into account certain figures, this picture will be clearly demonstrated to us. Take the example. In 2010, around 6,000 applications for new patents were filed by Indians. During that period, China filed 3 lakh new patent applications. Germany filed 1,70,000. Japanese filed 4,65,000, Americans filed 4,20,000. The number of applications for patent filed by an Indian comprised only 0.3% of the total applications filed
all over the world. Innovation is the product of research and culmination of educational excellence. To increase the reach of education in the country, flexible models such as open and distance learning should receive more encouragement. Though the enrollment in such programs has increased from about 27 lakhs in 2006-07 to 42 lakhs in 2011-12, but more needs to be done. Use of information technology and innovative methodology can usher in new vistas and provide increased coverage through opportunities that distance learning affords to those requiring flexible learning options. Ladies and gentlemen, I am of the view that at the macro level, education nurtures nation building, and at the micro level, it fosters character building. I have a great faith in the philosophy and culture of our 5,000 years old civilization. I also believe that the road to progress should be strengthened by harmonizing such values. I am therefore immensely encouraged by the educational model that is practiced by Dev Sanskriti Vishwavidyalaya. Dear students, those of you who have received degrees today are leaving the portals of this university. You are facing the world of reality. There will be no fostering care of your alma mater, constant guidance of your teachers available to you. You will be alone on your own in the whole world. But do not get disheartened. The skill and knowledge which you have received in this institution, the confidence which has been instilled in you, the personality which you have developed during these years will be the best equipments to equip you to face all challenges, and you should always remember the whole world belongs to you. You need not carry any baggage. Future is for you. March ahead. God bless you. Thank you, ladies and gentlemen. Jai Hind. दीक्षांत समारोह विसर्जित होता है, सभी राष्ट्रगान के लिए अपने स्थान पर खड़े होने का कष्ट करें। Yeah.
सरस्वती लक्ष्मी तुम काली, सरस्वती लक्ष्मी तुम काली, दीपे तुम्हारे ज्योति निराली।
Time.